नाक बंद, सिर दर्द और ब्रीदिंग इश्यूज, ये सिम्टम्स हैं साइनस एंड कंजेशन प्रॉब्लम के। विंटर्स में साइनस एक कॉमन प्रॉब्लम है, पर टेंशन ना लें क्योंकि आयुर्वेद में इसका सिंपल सॉल्यूशन है ना। स्टीमर में अजवाइन वाटर डालें और इनहेल करें, फिर देखिए कंजेशन कैसे भागता है। साथ ही आप आयुर्वेदिक थेरेपी नस्य भी करवा सकते हैं और रोज़ सोते समय अनु तेल या काऊ घी की 2-2 ड्रॉप्स ईच नॉस्ट्रल्स में डालें। ये नोज़ को नेचुरली लुब्रिकेट करता है एंड साइनस एंड कंजेशन की प्रॉब्लम को जड़ से ठीक करता है। तो इस विंटर सांस लें आराम से, आयुर्वेद के नेचुरल हीलिंग के साथ।